एक किसान ने अपनी फसल की रक्षा के लिए अपने खेत में एक कठपुतली लगाई। उसे विश्वास था कि पक्षी डर जाएंगे और उसके अनाज सुरक्षित रहेंगे। लेकिन जैसे ही सूरज निकला, गौरैया और कबूतर झुंड में उड़ गए। वे निडर होकर कठपुतली पर बैठे और अनाज को चुगना शुरू कर दिया। किसान ने दूर से देखा, यह महसूस करते हुए कि उसकी कोशिशों के बावजूद चतुर पक्षी आसानी से हार नहीं मानेंगे। आखिरकार उसने स्वीकार किया कि प्रकृति को पूरी तरह से नियंत्रित करना इतना आसान नहीं है और कभी कभी किसी को इसके खिलाफ लड़ने के बजाय इसके साथ साझा करना चाहिए।